हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल ईशान मोबाइल गुरु पर। दोस्तों आज हमारे पास आईफोन 5 है। इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा है कि जब भी हम इसको चार्जिंग में लगाते हैं तो ये ब्लिंक होता रहता है। चाहे हम इसको 1 घंटा 2 घंटा कितने भी टाइम चार्जिंग में लगा लें, ये खाली ब्लिंक ही होता रहता है। लेकिन जब भी हम इसको स्विच ऑन करना चाहते हैं, इसको ऑन करना चाहते हैं तो ये ऑन नहीं होता है। इसमें क्या प्रॉब्लम है और ये कैसे रिपेयर होगा, आज हम इस वीडियो में इसके बारे में ही बात करने वाले हैं। सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल ईशान मोबाइल गुरु को और बेल आइकन के ऊपर क्लिक करना ना भूलें। दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम फ़ोन को खोलेंगे। फ़ोन को खोलने के लिए फ़ोन के नीचे 2 स्क्रू रहते हैं, हम सबसे पहले उनको खोलेंगे। उनको खोलने के बाद हम साइड से इस तरह से डिस्प्ले को बाहर निकालेंगे। डिस्प्ले को बाहर निकालने के लिए हमको एक ब्लेड इस्तेमाल करना होगा। ब्लेड को हमें थोड़ा सा अंदर डालकर थोड़ा डिस्प्ले को बाहर लेना होगा। फिर हमको धीरे धीरे डिस्प्ले को अलग करना होगा। इस फ़ोन को खोलने के लिए सबसे पहले हमें डिस्प्ले को निकालना होगा, क्योंकि ये फ़ोन डिस्प्ले निकालने के बाद ही खुलता है, वरना खुलेगा नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने फ़ोन को खोल लिया है। हम जैसा कि हम देख पा रहे हैं बैटरी का क्लिप मदरबोर्ड से, बैटरी का क्लिप बाहर आ गया है मदरबोर्ड से। वो मदरबोर्ड से अटैच नहीं है, वो सर्किट से अटैच नहीं है। बैटरी का क्लिप सर्किट से बाहर आ गया है। ऐसा क्यों होता है दोस्तों? ऐसा इसलिए होता है कि कभी हमारे हाथ से फ़ोन छूटकर नीचे गिर जाने की वजह से ऐसा होता है। जब कभी हमारे हाथ से फ़ोन नीचे गिरता है और फ़ोन को झटका लगता है तो उस कंडीशन में ये बैटरी का क्लिप सर्किट से अलग हो जाता है, मदरबोर्ड से अलग हो जाता है और इस तरह की प्रॉब्लम आती है। अब हमको क्या करना होगा, हमको इस क्लिप को सर्किट के अंदर फिट करना होगा, मदरबोर्ड के अंदर प्रॉपर फिट करना होगा। उसको फिट करने के बाद हम ऊपर से इसमें टेप लगा देंगे, जिससे कि दोबारा निकलेगा नहीं, दोबारा आसानी से निकलेगा नहीं। देखिए दोस्तों हमने क्लिप को फिट कर दिया है। अब हम फ़ोन को पैक करेंगे। पैक करने के बाद हम इसको चेक करेंगे कि अभी भी प्रॉब्लम बरकरार है या प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। दोस्तों हमने फ़ोन को पैक कर दिया है। अब हम फ़ोन को ऑन करेंगे। आईफोन का कोई सा भी मॉडल हो, ज़्यादातर ये प्रॉब्लम हो फ़ोन जब नीचे गिरता है, नीचे गिरने के बाद यह प्रॉब्लम क्रिएट होता है। मैंने ये प्रॉब्लम लगभग सभी आईफोन के मॉडल्स में देखी है कि नीचे गिरने के बाद चार्जिंग में लगाते हैं तो ब्लिंक करता है, बाकी कोई रिस्पॉन्स होता नहीं है, ना फ़ोन ऑन होता है। देखिए दोस्तों फ़ोन चालू हो चुका है और हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अगर आपके पास भी कोई आईफोन आए और इसमें इस तरह का प्रॉब्लम हो तो आप भी हमारी वीडियो को देखकर उसको रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों अगर हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।